ये क्या है भाई, मुझे लग रहा है पूरा इलाके का आटा पिसवा रही है मुझसे। अरे बाप रे, हाथ बहुत दुख रहे हैं यार। ए राजू, चल आज घूमने चलते हैं। हाँ, इसी का इंतजार था मुझे। इसके हमसे पीसो राजू, सही नहीं पीस रहे हो। ये कहाँ चले गया, मैं नहीं छोड़ूंगी उसे। चलो सीसी फुटेज चेक करते हैं। मुझसे बच के कहीं नहीं जा पाओगे राजू, कितना भी भाग लो। उम्र हो गई, अब झाड़ा चढ़ना नहीं हो रहा। ए बंटी, आ गया मैं। मोटू किधर है? मस्त बोझ पूरा उतर गया ऐसा दिख रहा है मेरे को। अबे मोटू, सदा तेरे जिंदगी में खाना और जाना यही दिख रहा मेरे को। ठीक है, चल चलते हैं। अम्मा भाई, ये चुड़ैल कहाँ से आ गई? भागो रे चुपचाप भागो। सरेंडर हो जाओ। एस्केप। ए रुक जाओ। प्लीज लाइक द वीडियो भाई।